अस्सलाम वालेकुम ब्रदर, क्या हाल है? ठीक है? तो वैसे ठीक है। मैं हूँ आपका भाई खुर्शीद खान ढूढी। तो आज मैं आपको जो वीडियो दिखा रहा हूँ वो आप देखते ही रह जाएंगे। बहुत टॉप क्लास वीडियो और देहात के माहौल पर बनाई गई एक डॉक्यूमेंट्री कि देहात में कौन कौन से दिन में काम करते हैं और क्या क्या शुगल होते हैं। देखें वीडियो। और देहाती माहौल, देसी माहौल बाद में बात करते हैं जी। तो ठीक है ब्रदर, ये था फुल देहात का माहौल। अगर आपको पसंद आया है तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना और शेयर करना। अल्लाह हाफिज़।